जीएमटी के वीडियो में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम आपके लिए हमारा लेथ कम मिलिंग कम ड्रिलिंग मशीन का वीडियो लेकर आए हैं। ये एक इंपोर्टेड मशीन है और हम आपको इसका पूरा डिटेल स्पेसिफिकेशन और डिटेल्ड इसमें कैसे काम करते हैं ये सब हम आपको ये वीडियो में दिखाएंगे। ये मशीन में आप लेथ का काम भी कर सकते हैं, ड्रिलिंग का काम भी कर सकते हैं और ये जो वाइस है इसमें आप मिलिंग का काम भी कर सकते हैं। ये मशीन उनके लिए अच्छा है जिनको एक ही मशीन में लेथ का काम, मिलिंग का काम और ड्रिलिंग का काम करना है। मशीन के प्राइस के लिए आप हमारे सेल्स में दिए गए नंबर को कॉल कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।